ये कौन है? इसे क्या हो गया? हेलो भैया उठो, भैया उठो। नहीं उठ रहे, ये क्या है? ये तो शराब है। जैसे शराब पी के सो गए, इनके पैसे कोई ले जाएगा, मुझे इनकी मदद करना पड़ेगा। मैं जब तक मदद करती हूँ दोस्तों, जल्दी जल्दी लाइक कर दो और मैं इनकी पैसे भर के रख देती हूँ यहाँ पे और इनका हाथ उस पर रख देती हूँ, कोई नहीं ले जाएगा। भैया सीधे से हो जाओ। नहीं नहीं, ऐसे ठीक नहीं रहेगा, ऊपर से कुछ ढकना पड़ेगा। मैं अपना कपड़ा दे देती हूँ इनको। मुझे इनकी मदद करके काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये मैंने रख दिया, अब शायद कोई ना छुए। जल्दी जल्दी आप लोग लाइक कर दो, मैंने इनकी मदद कर दी है।